एक, सर्दी, जुकाम के लिए अदरक और शहद। 1 चम्मच अदरक का रस और आधा चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 बार लें। तुलसी की चाय। तुलसी की 5007 पत्तियों को पानी में उबालें और उसमें थोड़ा अदरक और काली मिर्च डालें। यह चाय सर्दी, जुकाम में राहत देती है। 2, खांसी के लिए हल्दी वाला दूध। गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर रात को सोने से पहले पिएं। मुलेठी चूसना। मुलेठी लिकोरिश की छोटी टुकड़ी को चूसने से गले की खराश और खांसी में राहत मिलती है। 3, पेट दर्द, अपच, अजवाइन और काला नमक। आधा चम्मच अजवाइन में थोड़ा सा काला नमक मिलाकर गुनगुने पानी के साथ लें। हींग का पानी। 1 चुटकी हींग को गुनगुने पानी में मिलाकर पिएं। यह गैस और पेट दर्द में फायदेमंद है। 4, सिरदर्द, पुदीने का तेल। पुदीने के तेल से माथे की मालिश करने से सिरदर्द में आराम मिलता है। अदरक का रस। अदरक और नींबू का रस बराबर मात्रा में मिलाकर सेवन करें। 5, मुहासे, पिंपल्स, नीम पेस्ट। नीम की पत्तियों को पीसकर उसका पेस्ट चेहरे पर लगाएं। शहद और दालचीनी। 1 चम्मच शहद में चुटकी भर दालचीनी मिलाकर पिंपल्स पर लगाएं। 6, झुर्रियों के लिए एंटी एजिंग एलोवेरा जेल। एलोवेरा का ताज़ा जेल चेहरे पर लगाएं। केले का पेस्ट। पका केला मैश करके चेहरे पर लगाएं। 15 मिनट बाद धो लें।